कैसे हैं? ये है गेमिंग टिप्स एंड ट्रिक्स और आज मैं आपको दिखाऊंगा सबवे सर्फर्स का हर चीज़ अनलॉक्ड। तो जैसा कि आप देखेंगे अभी मैं इसमें हर चीज़ अनलॉक कर चुका हूँ। हर चीज़ इसमें अनलॉक है और ये सारे बोर्ड्स अनलॉक हैं। और अगर अवार्ड की बात करूं मैं तो ये मुझे बहुत सारे अवार्ड मिल चुके हैं। और मैं अगर रनर अप का बात करूं तो मैं हूं आज के बेस्ट रनर वीक 172 में। देख सकते हैं मैं हूं 18,55,581 पॉइंट्स के साथ फर्स्ट नंबर पे। तो मैं कलेक्ट कर देता हूँ अपना पहले सारा अवार्ड। तो ये मैंने सारे अवार्ड्स को कलेक्ट कर लिया। अगर मैं बोर्ड्स को दिखाऊं तो मेरे पास 825 बोर्ड्स हैं। सारे बोर्ड सारे कैरेक्टर्स मैंने अनलॉक कर दिए हैं और मैं हूँ फर्स्ट नंबर पे। तो चलिए हम एक रन करते हैं। चलिए हम ये तीनों ले लेते हैं। तो ये जो सबवे सर्फर्स खेल रहा हूँ ये सबवे सर्फर्स बैंगलोर है। ऐसे बहुत सारे नए निकलते रहते हैं। तो ये अगर मैं कभी आउट भी हो जाता हूँ तो मुझे डरने की ज़रूरत नहीं, मेरे पास बहुत सारे कीज़ भी हैं। तो ये मैं अभी बैक कर देता हूँ। और अगर आप मेरे पैसे को देखते हैं तो मेरे पास अभी है बहुत सारे। मेरे पास हैं कुल 3,25,08,535 कॉइन्स और 7,763 कीज। तो स्कोर बूस्टर है मेरे पास 163 और हेड स्टार्ट है 3। तो मैं इसे ख़रीद लेता हूँ पहले। तो ये मेरा हो गया। तो थैंक यू फ्रेंड्स इस वीडियो को देखने के लिए। और जाने से पहले मैं बता दूं अगले वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि आप सबवे सर्फर्स को हैक कैसे कर सकते हैं। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और मेरे इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करें। बाय फ्रेंड्स।